दोस्तों, एक लड़का मटके में पानी लेकर जा रहा होता है। तभी उसके पीछे से एक ट्रैक्टर वाला आता है और उसके मटके पर हाथ मारकर गिरा देता है और उस छोटे बच्चे का पानी का मटका फूट जाता है और बच्चा रोने लगता है। तभी उधर खड़ा हुआ एक लड़का सब कुछ देख रहा होता है। तभी वह लड़का अपने घर में से एक पानी का मटका लाता और पानी से भरकर मटका उस छोटे बच्चों को दे देता है और छोटा बच्चा बहुत खुश हो जाता है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।